दोस्तों क्या आप फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं अपने मोबाइल फ़ोन में? तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो पर आए हो। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों अगर आप यूट्यूब पर वीडियोस बनाते हैं, आप फ़नी वीडियोस बनाते हैं या फिर दोस्तों आप गेमिंग से रिलेटेड शॉर्ट वीडियोस बनाते हैं, तो उसमें अगर आप फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को ऐड करेंगे तो आपका वीडियो काफ़ी ज़्यादा प्रोफेशनल लगता है। लेकिन दोस्तों स्टार्टिंग में आपको पता नहीं होता है, जिसकी वजह से आप फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड नहीं कर पाते, जो कि बड़े बड़े यूट्यूबर यूज़ करते हैं अपनी वीडियोस में। तो मैं आपको इस वीडियो में साउंड इफेक्ट को प्ले करके भी दिखाऊंगा, साथ में दोस्तों उन फनी साउंड इफेक्ट का नाम भी आपको बताऊंगा कि जो बड़े यूट्यूबर साउंड इफेक्ट यूज़ करते हैं, तो आपको उन्हें कैसे डाउनलोड करना है और कौन कौन से साउंड इफेक्ट आपके लिए बेस्ट रहेंगे। तो आप लोग इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर वॉच करना, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है। और अगर आप क्रिएटर हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर से देखना, क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल वीडियो होगा आपके लिए। सो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, दोस्तों अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर देना, एंड इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट कर ले। सबसे पहले दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना होगा। इस एप्लीकेशन का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग इसे डाउनलोड कर लेना। और डाउनलोड करने के बाद जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको बहुत सारी म्यूज़िक देखने को मिल जाती हैं, साइड में आपको नाम भी लिखा हुआ मिल जाएगा, तो आप लोग यहाँ पर नाम भी देख सकते हो। और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, पहला आपको पॉपुलर का मिलेगा, दूसरा आपको लेटेस्ट का मिलता है। तो यहाँ पर जो पॉपुलर, यहाँ पे आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे, तो आप एक एक करके प्ले करके देख भी सकते हो। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। तो आपको किसी भी साउंड इफेक्ट को अगर डाउनलोड करना है तो सबसे पहले तो आपको उस पर क्लिक करना है जिस साउंड इफेक्ट को आप डाउनलोड करना चाहते हैं। और यहाँ पर आपको नीचे की साइड में भी बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। आप जो भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हो सिंपली आपको उसके ऊपर एक बार क्लिक कर देना होगा। तो जैसे ही यहाँ पे आप एक बार क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक प्ले का मिलेगा, दूसरा डाउनलोड का मिलेगा। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे ऊपर की साइड नोटिफिकेशन आ जाएगा डाउनलोड का, और आपका यहाँ पे साउंड इफेक्ट डाउनलोड हो जाएगा आपके फ़ोन में। तो दोस्तों आप लोग भी कुछ इस तरीके से अगर किसी भी साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हो तो ईजिली तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। आपको यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों मैंने आपको कुछ इस तरीके से बताया कि आप भी अपनी वीडियो के लिए फनी साउंड इफेक्ट को कुछ इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करना है, एंड इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे एक और नई वीडियो के साथ।